हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे आईटी फिटर फाइटर चैनल में। तो आप पिछली 3 क्लासेस आपने नहीं देखी तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। वहाँ पर विथ एमसीक्यू विथ डिटेल और अच्छे से मतलब फिगर के माध्यम से समझाया गया है। तो आप अगर वो क्लासें देख लेते हैं तो आपकी कोई क्लास मिस नहीं होगी। और क्लास 3 अभी कभी भी आप अभी लॉकडाउन चल रहा है तो आपके पास टाइम है तो क्लास 3 प्लेलिस्ट में जाके आप क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3 देख लें। और जिन लोगों ने देख लिया तो क्लास 4 को भी पूरा अंत तक देखें, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। आज का हमारा जो चैप्टर है मार्किंग मीडिया, पिछले जो हमारे चैप्टर हो गए मेजरिंग टूल से संबंधित जो भी क्वेश्चन बन रहे थे, मार्किंग टूल से संबंधित क्वेश्चन हो गए हैं, जो भी बचेंगे वो अभी आगे कराए जाएंगे। ठीक है, तो आज हम डिस्कस करेंगे मार्किंग मीडिया के बारे में। पहले इसकी थ्योरी हम जान लेते हैं और इसके साथ ही में जो हमारे क्वेश्चन बनते हैं वो भी क्वेश्चन लास्ट में क्वेश्चन कराएंगे। तो पहले हम थ्योरी सॉल्व करेंगे। और फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट अब हम जानते हैं। यहाँ पे हमारा पहला पूछा गया मार्किंग मीडिया क्या होता है। तो मार्किंग मीडिया ये होता है फ्रेंड्स, किसी जॉब पर अगर हमें लाइनिंग खींचना है तो लाइनिंग क्या है, हमारी स्पष्ट रूप से दिखे, इस वजह से हम इस स्पष्ट रूप से दिखे इसके लिए हम क्या करते हैं, मार्किंग मीडिया का प्रयोग करते हैं। मार्किंग मीडिया हमारे 4 टाइप के होते हैं। व्हाइट वाश होता है, और आपका दूसरा होता है आपका कॉपर सल्फेट होता है। ठीक है, तीसरा टाइप होता है प्रेशियन ब्लू, और फोर्थ होता है सेल्यूलोइड लिक्कर। तो ये 4 टाइप के आपके मुख्यतः मार्किंग मीडिया होते हैं। तो इनका प्रयोग हम अलग अलग शुद्धता के अनुसार करते हैं। तो मार्किंग मीडिया का प्रयोग हम किस आधार पर करते हैं, जॉब की शुद्धता के आधार पर, उसकी फिनिशिंग है उसके आधार पर हम करते हैं। जैसा कि अगर आपसे पूछा जाए कि हम व्हाइट वाश का प्रयोग कहाँ करेंगे, तो व्हाइट वाश का प्रयोग वहाँ पर करेंगे जहाँ पे हमें रफ सतह अगर है कोई, हमें या रफ वर्क करना है तो वहाँ पर हम व्हाइट वाश का प्रयोग करेंगे। फिनिशिंग की हुई जॉब, जहाँ पे जॉब हमारा बहुत शुद्धता में बना हुआ है, फिनिशिंग किया हुआ, तो वहाँ पर हम व्हाइट वाश का प्रयोग नहीं करते। वहाँ पर हम प्रेशियन ब्लू का प्रयोग कर सकते हैं और सेल्यूलोइड लिक्कर का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब जानते हैं व्हाइट वाश क्या होता है। तो व्हाइट वाश हमारे 3 प्रकार के घोल से तैयार किया जाता है। देखिए, 3 प्रकार के घोल का मतलब है कि हमारे 3 टाइप के घोल होते हैं और हर घोल से हम व्हाइट वाश प्राप्त कर सकते हैं। तो पहले वाले घोल से हम क्या व्हाइट वाश प्राप्त करते हैं, उनका जो घोल होता है हमारा चाक पाउडर प्लस वाटर, इससे भी हमारा क्या तैयार होता है फ्रेंड्स, हमारा व्हाइट वाश तैयार होता है। ठीक है, इसको WW लिख लेते हैं, व्हाइट वाश तैयार होता है। चाक पाउडर और वाटर के साथ में क्या तैयार होता है, व्हाइट वाश। दूसरा हमारा जो घोल होता है वो हमारा होता है फ्रेंड्स स्प्रिट, चाक पाउडर, चाक कह सकते हैं, चाक पाउडर प्लस स्प्रिट का घोल। तो इनका घोल मिला के भी हमारा व्हाइट वाश तैयार होता है। तीसरा आपका तैयार होता है, ये भी क्वेश्चन यहाँ से भी पूछ लिया जाता है, तो तारपीन का तेल और व्हाइट लेड पाउडर प्लस किसका घोल, तारपीन के तेल में। तो तारपीन के तेल में हम इसको डालते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, व्हाइट लेड पाउडर को तारपीन के तेल में जब हम मिला के इसको घोल तैयार करते हैं तो ये हमारा क्या कहलाता है, व्हाइट वाश का मार्किंग मीडिया कहलाता है। मतलब व्हाइट वाश एक तैयार हो जाता है। ठीक है, ये भी हम W से इसको डिनोट कर लेते हैं। तो 3 प्रकार के घोल के द्वारा हमारा व्हाइट वाश तैयार होता है। इन तीनों का प्रयोग हम प्रयोग करते हैं जैसे हमें रफ वर्क में हमें मार्किंग करना है तो वहाँ पे हम इस मार्किंग मीडिया का प्रयोग करेंगे, मतलब कि व्हाइट वाश का प्रयोग करेंगे। सेकंड है हमारा कॉपर सल्फेट, इसको बोलते हैं नीला थोथा बोलते हैं, और ये हमारा मार्किंग मीडिया जहरीला होता है, इसलिए इसका प्रयोग हम बहुत कम करते हैं। तो यहाँ इसका कैसे तैयार करते हैं, तो कॉपर सल्फेट का हम तैयार करते हैं CuSO4। कॉपर सल्फेट का जो फार्मूला होता है CuSO4 प्लस H2O, मतलब कॉपर सल्फेट या नीला थोथा और प्लस पानी को मिलाकर और उसमें कुछ बूंदे नाइट्रिक एसिड डालकर क्या बनाते हैं हम, कॉपर जो हमारा मार्किंग मीडिया तैयार होता है उसको हम बोलते हैं नीला थोथा। तो नीला थोथा मार्किंग मीडिया जो हमारा तैयार होता है वो हमारा कॉपर सल्फेट या नीला थोथा प्लस H2O, इसको इस घोल में हम क्या करते हैं, क्या बोलते हैं, नाइट्रिक एसिड की कुछ बूंदें इस घोल में हम डालते हैं, जिस वजह से ये हमारा जो घोल होता है क्या होता है, जहरीला हो जाता है। और इसलिए इसको बोलते हैं कि जो हमारा कॉपर सल्फेट होता है या नीला थोथा होता है, ये मार्किंग मीडिया हमारा कैसा होता है, जहरीला होता है, इसलिए इसका यूज हम कम करते हैं। ठीक है, तो इसका प्रयोग अगर हम करना भी चाहते हैं, इसका प्रयोग हम वहाँ पर करते हैं जहाँ पे हमारा फाइल या मशीन द्वारा तैयार सतह होती है, तो वहाँ पर हम कॉपर सल्फेट मार्किंग मीडिया का प्रयोग करते हैं। थर्ड हमारा प्रुशियन ब्लू है। प्रुशियन ब्लू क्या होता है, प्रुशियन ब्लू को दूसरा नाम होता है लेआउट डाई। ठीक है, इसका मुख्य कार्य ये होता है, इसका भी प्रयोग हम जो हमारे शुद्धता में जॉब बनाए जाते हैं वहाँ पर हम इसका प्रयोग करते हैं। इसका कारण यह है कि इसमें थोड़ा
इसका हानि ये है कि ये जिस जॉब पर इस मार्किंग मीडिया का जिस जॉब पर इसका प्रयोग करते हैं, यह मार्किंग मीडिया बहुत देर बाद सूखता है। और यहाँ से दो क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा निम्नलिखित कौन सा मार्किंग मीडिया है जिसमें बहुत देर बाद सूखता है। ठीक है, तो यह मार्किंग मीडिया है जो जॉब की सतह पर बहुत देर बाद सूखता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये क्वेश्चन आप याद कर लीजिएगा। और यहाँ पे सेल्यूलोज लिकर क्या होता है ये भी हम आगे डिस्कस कर लेते। तो प्रेशियन ब्लू से हमने सीखा या जाना कि इसका प्रयोग हम वहाँ पर करेंगे जहाँ पर हमें शुद्धता पे मार्किंग करना होता है, तो वहाँ पे हम प्रेशियन ब्लू का प्रयोग करेंगे। हानि इसमें यह है कि थोड़ा सा मार्किंग मीडिया जो है जॉब की सरफेस पर बहुत देर बाद सूखता है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन जाता है। तो प्रेशियन ब्लू का दूसरा नाम क्या है हमने बताया आपको, लेआउट डाई। ठीक है, याद रखिएगा। फिर हमारा फोर्थ आता है सेल्यूलोज लिकर। ठीक है, सेल्यूलोज लिकर ये क्या होता है, ये इसके द्वारा ये मार्किंग मीडिया हमारा जो है मार्केट में विभिन्न रंगों में प्राप्त होता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा मान लो अगर नीले कलर का कोई जॉब है उसमें हमें मार्किंग करना है। ठीक है, तो अगर हम इसमें लाइनिंग खींचेंगे तो लाइनिंग खींचने के पहले क्या करना होगा, हमें मार्किंग मीडिया लगाना होगा। तो अगर इसमें एक ही अगर हम नीले कलर का इसमें हमने मार्किंग मीडिया लगा दिया तो क्या हमें जो हमने लगाया है मार्किंग मीडिया नीले कलर का, क्या हमें पता चलेगा? नहीं पता चलेगा। मान लो हमारा जो जॉब है बिल्कुल या वाइट जैसा है और उसका भी मार्किंग मीडिया का जो कलर है वाइट है, तो पता नहीं चलेगा। इसलिए हमारा जो अगर मान लो हमारा जो जॉब है वो नीले कलर का है तो उसमें हम किसी अन्य कलर का हम मार्किंग मीडिया यूज कर लेते हैं, अलग कलर। लेकिन ये सुविधा केवल सेल्यूलोज लिकर में आता है। सेल्यूलोज लिकर जो होता है हमें अलग अलग रंगों में हमारा पाया जाता है। अगर हमारा नीले कलर का जॉब है तो वहाँ पर हम रेड कलर या ऐसे कलर का यूज करेंगे मार्किंग मीडिया का, जिससे हमें जब हम उस पर मार्किंग मीडिया लगाते हैं तो हमें पता चल जाए कि हाँ यहाँ पर हमने यहाँ पे क्या मार्किंग मीडिया लगाया है। और उस पर हम सफ़ेद कलर से क्या कर देते हैं, उसमें लाइनिंग कर देते हैं। तो हमें ऊपर से फिर हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पे स्क्राइबर के द्वारा हमने क्या किया है, लाइनिंग खींची है ना। तो इस प्रकार से हम पहचान जाएंगे। तो जो सेल्यूलोज लिकर से क्वेश्चन ये पूछा जाता है, या मार्केट में विभिन्न रंगों में पाया जाता है। तो निम्न में से कौन से जो हमारा मार्किंग मीडिया वो विभिन्न रंगों में पाया जाता है, सेल्यूलोज लिकर। इसका अच्छी बात यह है कि यह मार्किंग मीडिया जॉब की सरफेस पर बहुत जल्दी सूखता है। तो कौन सा मार्किंग मीडिया जो बहुत जल्दी हमारा जॉब पर सूख जाता है, तो हमारा सेल्यूलोज लिकर जो है जॉब की सरफेस पर बहुत जल्दी सूख जाता है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो इसका प्रयोग भी हम जॉब की शुद्धता और फिनिशिंग वाले जॉबों पर इसका प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो ये विभिन्न यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं। अब हम क्वेश्चन डिस्कशन कर लेते हैं, इससे किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि ढलाई की हुई फोर्ज की गई सतह पर मार्किंग करने के लिए किस मार्किंग मीडिया का प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि ढलाई की हुई सतह या फोर्ज की हुई सतह, तो उस पर हम मार्किंग मीडिया किसका प्रयोग करें। तो हमने बताया था कास्टिंग की हुई जॉब पर अगर हमें मार्किंग मीडिया का प्रयोग करना तो वहाँ पे चाक पाउडर या वाइट वाश का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित कौन सा मार्किंग मीडिया नहीं है। तो हमारा वाइट वाश भी मार्किंग मीडिया है, और कॉपर सल्फेट जिसे नीला थोथा बोलते हैं, हमारा क्या होता है जहरीला जो मार्किंग मीडिया होता है ये। और लेआउट डाई जिसे हम प्रेशियन ब्लू बोलते हैं, ये भी हमारा मार्किंग मीडिया होता है और ये भी होता है। तो हमारा ब्लैक पॉलिश जो होता है ये हमारा मार्किंग मीडिया नहीं होता। चलिए सेकंड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन हमारा है, व्हाइट लेड पाउडर को तारपीन के तेल में घोल मिलाया जाता है। ठीक है, क्या क्वेश्चन है, व्हाइट लेड पाउडर को तारपीन के तेल के घोल में मिलाकर तैयार किया जाता है, तो वह मार्किंग मीडिया कौन कहलाता है। हमने अभी आपको बताया था कि 3 घोल मिला के तैयार किए जाते हैं वाइट वाश। ठीक है, तो एक घोल हमने बताया था आपको जो चाक पाउडर विथ वाटर के साथ में हमारा घोल तैयार होता है। ठीक है, दूसरा घोल हमने आपको बताया था, और ये जो एक तारपीन के तेल और वाइट लेड पाउडर के साथ में मिलाकर तैयार होता है। और दूसरा हमने बताया था स्प्रिट लेवल और चाक पाउडर के घोल को मिलाकर हम वाइट वाश तैयार करते हैं। 3 प्रकार के हमारे घोल होते हैं जो हमारे वाइट वाश तैयार के अंतर्गत आते हैं। तो ये हमारा मार्किंग मीडिया यहाँ पे पूछा गया था, तो तैयार क्या कहलाता है, वो हमारा वाइट वाश कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने वीडियो अभी डिस्कस किया था देखो पीछे, तो यहाँ पे क्वेश्चन हमारा भी आ गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा, निम्न में से कौन सा मार्किंग मीडिया का उद्देश्य है। तो यहाँ पे ऑप्शन है, पहला ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन, मार्किंग की गई लाइनें गाइडलाइन का कार्य करती हैं।
किए हुए जॉब को बनाने में समय की बचत होती है। थर्ड ऑप्शन है मार्किंग किए हुए जॉब को बनाने में सुविधा होती है। तो बिल्कुल बात सही कि मार्किंग मीडिया का जो हम प्रयोग करते हैं उसमें हम क्या लाइन का कार्य करती हैं, क्योंकि लाइन जब हम किसी जॉब पर हम सरफेस पर मार्किंग मीडिया लगाते हैं तो लाइन का गाइडलाइन का कार्य करती हैं। सेकेंड ऑप्शन हमारा क्या है, मार्किंग किए हुए जॉब को बनाने में समय की बचत होती है, बिल्कुल बचत होती है, जिससे हमारी क्या है मार्किंग लाइनें हमारी स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं, जिससे कि जल्दी से हम मार्किंग करके जॉब को बना सकते हैं। फिर थर्ड ऑप्शन है मार्किंग किए हुए जॉब को बनाने में सुविधा होती है। बिल्कुल सही, तो उपरोक्त सभी यहाँ पे चारों ऑप्शन यहाँ पर सही है। तो ठीक है, हमारा राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। तो मार्किंग मीडिया का ये उद्देश्य है, तीनों उद्देश्य हमारे। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया, फोर्जिंग और कास्टिंग जाबों को रफ सतह पर निर्मित कौन सा मार्किंग मीडिया प्रयोग किया था। तो अभी हमने क्वेश्चन करा था कि हमारा जो व्हाइट वाश है इसका प्रयोग हम कहाँ करते हैं, फोर्जिंग और कास्टिंग जाबों की रफ सतह पर हम व्हाइट वाश का प्रयोग करते हैं। ठीक है, जबकि हमारा जो कॉपर सल्फेट है एल्यूमिनियम और सीट से बनी जो जॉब होते हैं, सीट व एल्यूमिनियम के लिए वहाँ पर जब फिनिशिंग के लिए हम प्रयोग करते हैं तो वहाँ पर हम कॉपर सल्फेट का प्रयोग करते हैं, जिसे हम नीला थोथा का प्रयोग करते हैं, नीला थोथा कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, व्हाइट वाश मार्किंग मीडिया का घोल बनाने के लिए निम्न से किस तरल पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। तो अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे पूछा गया है कि व्हाइट वाश मार्किंग मीडिया का घोल बनाने के लिए किस तरल पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे तरल पदार्थ दो आपके यूज किए जाते हैं, एक तारपीन का तेल जिसे व्हाइटलेट पाउडर के साथ में मिलाकर हम तैयार करते हैं, और स्पिरिट लेवल जिसे हम चाक पाउडर के साथ में मिलाकर घोल तैयार करते हैं। तो ये हमारे क्या होते हैं, तरल पदार्थ होते हैं, और इसके माध्यम से हम व्हाइट वाश मार्किंग मीडिया या क्या बोलते हैं, क्या चाक पाउडर जो हमारा घोल होता है तो ये हमारा कहलाता है। ठीक है, तो व्हाइट वाश किससे तैयार करते हैं, स्पिरिट लेवल या तारपीन के तेल और साथ में चाक पाउडर का, इनको दोनों को मिला के हम घोल तैयार करते हैं। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ए। ठीक है, चलिए सेकंड क्वेश्चन, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टील के बने वर्क पीसों पर मार्किंग मीडिया के रूप में ब्लैक बोर्ड चाक का प्रयोग क्यों नहीं किया जाता है। हमने आपको बताया था कि हम मार्किंग मीडिया में जो हमारा सबसे जल्दी जो रफ सरफेस पर कार्य इसका इसलिए करते हैं क्योंकि जब इस मार्किंग मीडिया का हम यूज कर लेते हैं वाइट वॉश वाले मार्किंग मीडिया का, तो ये क्या होता है, जॉब की सतह पर क्या इस मार्किंग मीडिया की वजह से जंग लग जाता है, इसलिए इसका प्रयोग हम नहीं करते हैं। कहाँ पर, जहाँ पर हमें शुद्ध जॉब एक्यूरेसी जो जॉब हमारे फिनिश किए हुए जॉब होते हैं वहाँ पर हम वाइट वॉश मार्किंग मीडिया का प्रयोग नहीं करते हैं। और यहाँ पे पूछा गया था, स्टील के बने वर्क पीसों पर मार्किंग मीडिया के रूप में ब्लैक बोर्ड चाक का प्रयोग क्यों नहीं किया था, क्योंकि ये जंग लग जाता है। ठीक है, तो इस वजह से हम स्टील के बने वर्क पीसों पर इसका प्रयोग नहीं करते हैं। ठीक है, क्योंकि वहाँ पर जंग लग जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्किंग करने से पहले जॉब की सतह पर जो पदार्थ लगाया जाता है उसे क्या कहते हैं। तो मार्किंग करने से पहले मतलब जॉब की सतह पर लाइनिंग खींचने से पहले हम जॉब की सतह पर एक क्या लगाते हैं, तो उस पदार्थ को क्या कहते हैं, हम मार्किंग मीडिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टील व एल्यूमिनियम फिनिशिंग के लिए वर्क पीसों में निम्न से कौन सा मार्किंग मीडिया प्रयोग करते हैं। तो स्टील व एल्यूमिनियम की फिनिशिंग किए हुए वर्क पीसों में से हम कौन सा मार्किंग मीडिया यूज करते हैं, तो कॉपर सल्फेट हम यूज करते हैं। तो स्टील और एल्यूमिनियम के लिए अगर पूछा जाए कि हम कौन से इस फिनिशिंग की हुई जॉब पर तो किस प्रकार के मार्किंग मीडिया प्रयोग, वहाँ पर हम कॉपर सल्फेट लगाते हैं। ठीक है, और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कॉपर सल्फेट को जॉब की सतह पर लगाने से सतह का रंग कैसा हो जाता है। तो कॉपर सल्फेट को जब कॉपर सल्फेट जो हमारा नीलत होता है, इसको हम जब जॉब की सतह पर इस मार्किंग मीडिया का यूज करते हैं तो उस सतह का रंग, जो उस सरफेस का रंग हो जाता है हमारा कैसा हो जाता है, वो कॉपर जैसा हो जाता है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कॉपर व ब्रास के वर्क पीस पर निम्न में किस मार्किंग मीडिया का प्रयोग करना चाहिए। तो कॉपर व ब्रास के वर्क पीसों पर किसका प्रयोग करते हैं, लेआउट डाई। अब यहाँ पे चारों ऑप्शन में क्लिक करते हैं। अब आप यहाँ पे हम वाइट वाश क्यों नहीं लगाते हैं और कॉपर सल्फेट क्यों नहीं लगाते हैं इस क्वेश्चन के लिए। देखिए, कॉपर सल्फेट का प्रयोग हम मुख्यतः कहाँ पर करते हैं, अभी हमने पीछे क्वेश्चन कराया था, स्टील व एल्यूमिनियम की जो ऐसे जो जॉब होंगे जो हमारे स्टील व एल्यूमिनियम से बने होंगे, वहाँ पर फिनिशिंग वहाँ पर हम किसका प्रयोग करेंगे, कॉपर सल्फेट का। तो कॉपर सल्फेट का हम स्टील व एल्यूमिनियम की फिनिशिंग की हुई वर्क पीसों पर प्रयोग करते हैं। और वाइट वाश का प्रयोग हम केवल रफ सतह वाले पार करते हैं। रफ सतह जो होगी हमारी, वर्क सरफेस जो होगी हमारी रफ कार्य के लिए, वहाँ पर हम वाइट वाश का प्रयोग करते हैं, मुख्यतः इसका स्टील पर प्रयोग नहीं करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हमारा गेरू पाउडर कोई मार्किंग मीडिया नहीं होता, इसलिए यहाँ पे गेरू पाउडर बिल्कुल गलत होगा। ठीक है, लेआउट डाई इसलिए क्योंकि हमारे दोनों हमारे हो नहीं सकते, तो हमारा लेआउट डाई होगा। लेआउट डाई क्या होता है, जिसे हम
दूसरा नाम बताए थे प्रिशियन ब्लू। यह मार्किंग मीडिया क्या होता है हमारा, बहुत देर बाद सूखता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया था कापर और ब्राश के वर्क पीसों पर कौन सा मार्किंग मीडिया यूज करते हैं, तो हम लेआउट डाई यूज करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है लेआउट डाई को वर्क सरफेस पर लगाने से सरफेस का रंग कैसा हो जाता है। तो लेआउट डाई और मार्किंग मीडिया, लेआउट डाई अथवा प्रिशियन ब्लू को जब हम किसी जॉब पर मार्किंग लगाते हैं, ठीक है, मार्किंग करने के लिए, तो इसे जब जॉब की सरफेस पे लगाते हैं तो उसका कलर क्या है, सरफेस का कलर हो जाता है हमारा नीला। तो सरफेस का रंग कैसा हो जाता है हमारा, लेआउट डाई को जब वर्क सरफेस पर लगाते हैं तो नीला रंग हो जाता है, तो याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसका दूसरा नाम क्या है, इसे क्या बताया था आपको, प्रिशियन ब्लू। और ये मार्किंग मीडिया बहुत देर बाद सूखता है, इसका ये बिल्कुल मतलब हानि एक है ना, जिसे हानि है लाभ हम देखते हैं ना, उस टाइप से। तो निम्न में से कौन सा सबसे उत्तम मार्किंग मीडिया है, तो यहाँ पे हम उत्तम मार्किंग मीडिया, चलो चार ऑप्शन देख लेते हैं। गेरू हमारा मार्किंग मीडिया नहीं। लेआउट डाई क्या है, लेआउट डाई हमारा बहुत देर बाद सूखता है, जिसे हम इस पर क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, फिर से देखिए भूलिए, है ना, प्रिशियन ब्लू, ये भूलिएगा नहीं। प्रिशियन ब्लू दूसरा नाम होता है लेआउट डाई, ये हमारा मार्किंग मीडिया बहुत देर बाद सूखता है। कॉपर सल्फेट हमारा जहरीला मार्किंग मीडिया होता है, इसलिए इसका प्रयोग हम कम करते हैं। कहाँ पर करते हैं, स्टील और एल्यूमिनियम की जॉबों पर, फिनिशिंग किए हुए जॉबों पर। किस प्रकार की जॉब, एल्यूमिनियम और स्टील वाले जॉबों पर कॉपर सल्फेट का प्रयोग करते हैं। सेल्यूलोलिक क्या है, ये बहुत अच्छा है मार्किंग मीडिया, क्यों, क्योंकि हमारा जॉब पर जल्दी सूख जाता है। साथ ही में इसका और एक मुख्य लाभ ये है कि हमारा विभिन्न रंगों में सेल्यूलोलिक पाया जाता है, ठीक है बस। तो ये हमारे मुख्यतः, और इस मार्किंग मीडिया का जब हम किसी जॉब पर लगाते हैं तो वहाँ पर जब हम स्क्राइबर द्वारा मार्किंग करते हैं तो वहाँ पर लाइनें क्या हमारी स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं, और जो कि पतली लाइनें दिखाई दी, इस वजह से हम इसका प्रयोग हम मुख्यतः ज़्यादातर करते हैं, ठीक है, सेल्यूलोलिक का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण मार्किंग करने की एक्यूरेसी क्या होती है। साधारण मार्किंग करने की एक्यूरेसी हमारी 0.5 mm होती, क्योंकि इस वजह से, क्योंकि जो भी हम स्टील रूल और इन सब का यूज करते हैं तो इनकी भी हमारी जो लिस्ट काउंट होती है 0.5 mm होती, इस वजह से हमारी जो मार्किंग की एक्यूरेसी होती है 0.5 mm होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सेल्यूलर लिक्विड का निम्न से कौन सा लाभ है। तो हमने अभी लाभ हानि का बात किया था, जैसा कि हमारा जो लेआउट डाई होता है जिसको हम बोलते हैं प्रिशियन ब्लू, उसका हानि ये होता है कि वो हमारा बहुत देर बाद सूखता है, इसलिए यहाँ पर उसका एक यहाँ पे नाम नहीं आया है ना। तो सेल्यूलर लिक्विड अभी हमने बताया एक अच्छा मार्किंग मीडिया है, इसके क्या क्या लाभ है ये यहाँ पे पूछा गया। तो यह अलग अलग रंगों में पाया जाता है, बिल्कुल सही है, फर्स्ट ऑप्शन भी सही है। जल्दी सूख जाता है, बिल्कुल सही, सेल्यूलर लिक्विड हमारा जल्दी सूख जाता है। इस पर मार्किंग की गई लाइनें स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। अभी हमने आपको बताया था जब इसका प्रयोग हम जॉब की सरफेस पर करते हैं तो हमारी जब इसमें मार्किंग करते हैं मार्किंग मीडिया जैसे हमने लगा दिया, तो इस पर जब लाइनें हम खींचेंगे तो स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं और मार्किंग मीडिया इसमें हमारा जल्दी सूख जाता है। तो ये हमारे इसके उपरोक्त सभी ये लाभ हैं, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। और ठीक है, तो आज के क्वेश्चन इतने ही है, मार्किंग मीडिया से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनते हैं हमने सारे क्वेश्चन यहाँ पे करा दिए हैं। और पहले हमने आपको डिटेल कराया, इसके बाद फिर MCQ कराया, ताकि कोई प्रॉब्लम आपको ना आए समझने में। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। पिछले जो आपके वीडियो में क्लास 2 है, क्लास 3 है, अगर आपने ये नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में जाकर क्लास 2, क्लास 3, क्लास 1 आप देख लीजिएगा, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। साथ ही में अगर आपने लाइव टेस्ट ज्वाइन नहीं किया है तो आप लाइव टेस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा। लिमिट फिट टॉलरेंस का टेस्ट है 9 PM में नाइट में, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई, वहाँ से आप लाइव टेस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा। व्हाट्सअप नंबर भी आपको दिया गया, वहाँ से आप मैसेज करके आप पता कर सकते हैं ना किस प्रकार से ज्वाइन करना, अगर ज्वाइन करने में कोई प्रॉब्लम है। तो वीडियो अच्छा लगा हो, कुछ आपको सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं कल, बाय बाय।